Hey guys, what's up? Hope you all are doing well. Today I'm in कोलकाता जू. मैं चिड़ियाघर में हूँ कोलकाता का. तो आज मैं फुल डिटेल्स आप लोगों को बताऊंगा. लेट्स गो. अलीपुर वन्य प्राणी जिसे अलीपुर चिड़ियाघर या कोलकाता चिड़ियाघर के नाम से भी जाना जाता है. और यह भारत का सबसे पुराना प्राणी उद्यान है और कोलकाता का एक प्रमुख पर्यटन आकर्षण केंद्र है. यह उद्यान सन 1876 में स्थापित किया गया था. यहाँ पर पशुओं की संख्या लगभग 1266 है और लगभग 108 प्रजाति के पशु यहाँ पर रखा गया है. यहाँ पर हर साल लगभग 30 लाख टूरिस्ट विजिट करते हैं. बहुत दूर दूर से आते हैं टूरिस्ट. फॉरेन से भी आते हैं इस जू को देखने के लिए. दोस्तों, कोलकाता जू सुबह 9 बजे खुलती है और शाम को 5 बजे बंद हो जाती है. तो अगर आप विज़िट करते हैं तो 9 बजे के बाद ही जाइएगा.
तो दोस्तों, थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग। और मुझे आशा है आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आपका प्यार और सपोर्ट का ज़रूरत है। प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू वेरी मच।